जी, तुम्हें क्या हो गया है? ओ यार, कोल्ड हो गया बड़ा। बहुत कोल्ड ना, बुरा हाल हो गया मेरा। हाँ, वो कोल्ड से बुरा हाल हो रहा मेरा। अच्छा अच्छा, देखा कितना बुरा हाल है। क्या करूं मैं? कोई दवाई खा लो तुम कोई। है? दवाई क्या खाऊं? रात का समय 11 बज के है। इस वक्त तो डॉक्टर भी नहीं मिलेगा। कहाँ जाऊं? इतनी तबीयत खराब हो रही है ये कोल्ड से। सर्दियों का मौसम चल रहा है आजकल, और सभी की तबीयत खराब होती जा रही है। मेरा नाक पानी की तरह बह रहा है, नीचे आ रही है। दवाई भी कौन सी खाऊं? घरेलू बनाकर खाऊं? गुड़। हाँ हाँ, वो गुड़ किसी ने बताया था वीडियो में। गुड़ में लौंग, दालचीनी, ये डालकर, अदरक डालकर खाओ। ये मुझे तुम बना दो, ऐसी दवाई बना दो, तैयार करो जो तुमने वीडियो में देखी थी। मैं कहाँ से तैयार करूं? मुझसे नहीं उठा जाता है। क्यों नहीं उठा जाता? मेरी तबीयत खराब हो रही है तो कहते उठा नहीं जाता। मैं क्या करूं? देखो, सर्दी कितनी ज़्यादा हो गई है। आप सभी सर्दी से बचकर रहें, और जिससे रेशा नीचे आ रही हो उसके लिए मैं एक घरेलू इलाज बताऊंगा आपको। कोई दवाई खानी नहीं पड़ेगी आप सभी को। मैंने भी ये इलाज किया था। अब मैं बेड से नीचा बेड से नीचे अपना सिर ऐसे नीचे कर दो। ऐसे ऐसे नीचे कर दो बेड से। ये देखो, सिर को नीचे करो ऐसे, और 1 मिनट तक ऐसे किया रखो। फिर धीरे धीरे ऊपर उठाओ इसको। हम्म उठाओ उठाओ, उठो, बैठो, ऐसे कियो, ऐसा करो। इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। मुझे भी आराम मिला था। अब एक बार फिर ऐसे करो, सिर को नीचे करो, अब आप ऐसे धीरे धीरे उठाओ, और ऐसे आधा मिनट तक करो, और जो रेशा जो है आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। बगैर दवाई के अब सभी को ठीक कर दिया मैंने। तो डॉक्टर की दवाई नहीं खानी पड़ी। ये कम से कम 10-12 दिन लग जाते हैं इसे ठीक करने में। 10-12 दिन नहीं तो 5-6 दिन तो गए नहीं किसी के भी। हाँ, लग जाते हैं सभी के, और बुखार भी हो जाता है इससे। तो ये आप सभी इस सर्दियों में इलाज करें और सर्दियों से बचें। हरे कृष्ण।